हे फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल लिव हेल्दी को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए रेड बटन को प्रेस करें और वीडियो की सबसे पहले अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें। अधिकतर लोग खर्राटों को एक साधारण प्रक्रिया समझकर टालते हैं, पर खर्राटे स्लीपिंग डिसऑर्डर का हिस्सा भी हो सकता है। इसीलिए आज हम आपके लिए लाए हैं खर्राटों से बचने के उपाय। खर्राटे क्या है? सोते समय गले के पीछे का हिस्सा थोड़ा संकरा हो जाता है। ऐसे में ऑक्सीजन जब संकरी जगह से अंदर जाती है तो आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं और इस वाइब्रेशन से होने वाली आवाज को ही खर्राटे कहते हैं। रात को सोते समय रोगी इतनी तेज आवाज निकालता है कि उसके पास सोना बिल्कुल मुश्किल हो जाता है। तो आइए हम आपको बताते हैं खर्राटों का इलाज। रात को सोने से पहले 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच नमक डालकर गरारे करके सोएं। इससे भी सांस की मांसपेशियां मुलायम होती है व मुंह का जबड़ा खुला रहता है। रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद खाकर सोने से भी खर्राटों में आराम मिलता है। वह दिन में भी रोगी को 2-3 बार शहद का सेवन करना चाहिए। ये खर्राटों की मेडिसिन के रूप में काम करती है। 2 लहसुन की कली के छोटे टुकड़े कर ले, वह सरसों के तेल में डालकर गर्म कर ले। जब लहसुन के टुकड़े लाल हो जाएं, तो इस तेल को रोजाना रात को सोने से पहले छाती व गले पर मसाज करें। यह आसान सा खर्राटे बंद करने का इलाज है। ठंडे प्रकार के आहार से दूर रहें। आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स, ठंडा पानी, फ्रिज में रखी हुई चीजों का सेवन बिल्कुल भी ना करें। इन सभी को खर्राटों में नहीं खाना चाहिए। अधिकतर जिन लोगों की आदत मुंह खोलकर सोने की होती है, उनको ज्यादा ही खर्राटे आते हैं। इसीलिए हमेशा मुंह बंद करके सोएं, इससे खर्राटे नहीं आएंगे। इन उपायों को आजमाकर भी खर्राटे आने से रोक सकते हैं। खर्राटों से छुटकारा पाने के लिए अपने सोने के तरीके में बदलाव करना बहुत मददगार होता है। इसके लिए कमर के बल सोने की आदत बनाएं। किसी भी तरह की गोली दवा का प्रयोग बंद कर दें। ज्यादा गोली दवा खाने से खर्राटे की समस्या पैदा होती है। हो सके तो आप खर्राटे की दवा भी ना लें। खर्राटों की समस्या नाक से प्रभावित होती है। इसके लिए आपको अपनी नाक की सफाई करते रहना चाहिए। आप शुरुआत में 1 महीने तक रोजाना जल नीति करें। इससे नाक से जुड़ी सभी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी व खर्राटों में भी लाभ होगा। रात को सोने से पहले गर्म पानी पीकर सोने से खर्राटे नहीं आते। गर्म पानी पीने से मुंह व जबड़े सांस की नली खुली रहती है। इससे खर्राटों की समस्या नहीं होती। उम्मीद है आपको इन उपायों से राहत मिलेगी। ऐसी ही अपडेट्स पाते रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए लिव हेल्दी को। शुक्रिया।